Hello everyone, today we are going to start with a new Ind AS, that is Ind AS 36, impairment of assets. Now this accounting standard is very important from your exam perspective. I would categorize this as category A. So this chapter number 5 of your textbook, page number 5.1. We'll be discussing now. What do you mean by impairment? Impairment of asset hota kya hai? Iska objective kya hai? Why are we studying this standard? Sabse pehle aap koi bhi standard padho, the first question you should get is, what is the objective? So the standard ka objective, why are we studying this particular accounting standard, is this standard gives you a methodology. Ye standard aapko ek method prescribe karta hai. A methodology to ensure. Methodology to ensure that aapke balance sheet mein jo bhi asset hai, jo bhi asset which you are showing in your balance sheet should not exceed recoverable value. What do you mean by recoverable value? Matlab, asset bech ke ya asset ko use karke jo value aati hai, usko recoverable value bolte. Matlab, whatever balance sheet mein aap jo bhi asset ka value bata rahe ho, at least asset bech ke ya asset ko use karke utna value to aana chahiye. In case aap asset ka value apne balance sheet mein bata rahe ho 100 rupees ka, but bech ke value in use, asset bech ke ya asset ko use karke you are getting only 90 rupees benefit. So in such case, jo 10 rupees ka difference hai, usko bolenge ab an impairment. So what do you mean by impairment? Impairment arises when the asset ka carrying value, when the carrying value of asset, carrying value of the asset ho gaya matlab aapka jo bhi value balance sheet mein dikh raha hai, when it exceeds the recoverable value, matlab aapke balance sheet mein samjho, aapke balance sheet mein asset is at 100. Asset ko bechke ki asset ko use karke, asset ko bechke ki asset ko use karke, aap 80 ya 90 hi aane wala hai. Matlab you are trying to show asset at a higher value. Ye jo difference hai, isko apan bolenge impairment. So the whole accounting standard talks about when the assets are impaired. So let me, chalo, if you remember, accounting standard apne jo class in day 16, this you're pulling a cost model. Cost model kya hota hai? Aap asset ka cost bataunge minus accumulated depreciation. So what will you get is written down value. Abhi agar aap cost model follow kar rahe ho, तो कॉस्ट मॉडल में अपन कभी भी फेयर वैल्यू देखते ही नहीं थे, बिकॉज अपने को देखना ही नहीं फेयर वैल्यू. अपन कॉस्ट मॉडल फॉलो करें, वी डोंट वांट टू रीवैल्यू. तो समझो जो भी फेयर वैल्यू का वी नेवर यूज्ड टू इवन कंसीडर. बट ऐसा भी हो सकता है कि एक्चुअली असेट का वैल्यू बहुत गिर गया होगा, वैल्यू ऑफ पीपी मस्ट हैव फॉलन. तो ये केस में अपन इसको कैसे फैक्टर करेंगे? सो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, लेट्स स्टडी दिस विद एन एग्जाम्पल. से दैट यू हैव इन्वेस्टेड इन अ कार, से you have invested in a car, you have invested in a PPE value apne car liya hoga 10 lakhs ka, theek hai. So now always jo aapka carrying value rehta hai, matlab aapki books mein jo value dikh raha hai usko bolte hai carrying value. So say carrying value is 10 lakhs, theek hai. Now you would want to see ye asset impair hua hai ki nahi hua hai, correct. Now, अपन कैसे चेक करेंगे? तो व्हाट यू डू इज आप अपना कैरिंग वैल्यू लो. व्हाट वी सिंपली डू इज वी टेस्ट फॉर इंपेयरमेंट. वी टेस्ट फॉर इंपेयरमेंट. टेस्ट ऑफ इंपेयरमेंट कैसे होता है? आप अपना कैरिंग वैल्यू देखो, असेट का जो भी कैरिंग वैल्यू है अपने बुक्स में, जो अपने केस में था 10 लाख, यू कंपेयर दिस विथ रिकवरेबल वैल्यू. व्हाट डू यू मीन बाय रिकवरेबल वैल्यू? ये जो असेट है उससे कितना अमाउंट आप रिकवर कर सकते हो. अभी असेट के अमाउंट से रिकवर करना मतलब क्या? या तो आप असेट को बेच सकते हो, या तो आप असेट को यूज कर सकते हो. दो तरीके हैं. आपके पास असेट पड़ा है तो असेट के अगर आपको पैसा निकालना हो तो क्या कर सकते हो? इधर यू कैन यूज द असेट
और यू कैन सेल द असेट. नाउ सेल मतलब क्या बोलो, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय सेल? सो सपोज इफ यू वांट टू सेल दिस कार टुडे, अभी आपने कार लिया, मैं समझ नहीं गया, आपने जिस कॉस्ट पे कार लिया उतने पे तो बिकेगा नहीं, कुछ ना कुछ तो वैल्यू डाउन हो गई. समझो द सेलिंग प्राइस ऑफ द कार इज ₹7, तो आई कैन से सेलिंग प्राइस मेरा क्या होगा, दैट इज एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस माइनस एस्टिमेटेड सेलिंग एक्सपेंस. इन शॉर्ट अगर अपन सिंपल में भाषा में बोलूं तो मैं ऐसा भी बोल सकता हूं, इस सेलिंग चीज को एनएसपी दैट इज नेट सेलिंग प्राइस भी बोल सकता हूं इसको, या अपन दूसरे स्टैंडर्ड में बोलते हैं फेयर वैल्यू माइनस कॉस्ट टू सेल. मतलब आज एसेट का वैल्यू समझो ₹9 है, आपको बेचने में 2 लाख का खर्चा लगेगा, तो 7 लाख इज योर नेट सेलिंग प्राइस. तो रिकवरेबल वैल्यू के दो पार्ट होते हैं, सबसे पहला पार्ट है नेट सेलिंग प्राइस. इफ यू रिमेंबर इन इन्वेंट्री, इन्वेंट्री में अपन क्या करते हैं, कॉस्ट और एनआरवी विच एवर इज लोअर, बिकॉज आपको इन्वेंट्री बेचना होता है. पर इधर एक यूजर बोलता है भाई मेरे को कार बेचना ही नहीं है, तो मेरे लिए एनएसपी कुछ काम का नहीं. मैं बोला ठीक है, चेक द वैल्यू इन यूज. व्हाट डू यू मीन बाय वैल्यू इन यूज? वैल्यू इन यूज क्या हो गया, वैल्यू इन यूज दैट इज द वैल्यू विच यू विल गेट, वैल्यू यू विल गेट फ्रॉम यूजिंग द कार. द बेस्ट वे इज टू फाइंड द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ all the future cash inflows. You say ki I don't want to sell the car, but I will put it, I'll use this car as a cab. Main Uber mein sign in kar lunga aur main kuch cab ko maybe I'll give it on rent or something like that. So from that I will earn ₹2 per annum. For example, for 10 years, 10 saal tak main kamaunga. So how will you remove the present value? That is ₹2 into present value annuity factor. This is some discounting rate aapka 10%. You have 10 years use karne wale ho. So on your calc, you will 1 divide by 1.10 equal to isko plus my m plus mein dalo and 10 times karo. This will give you your value in use. So value in use aapka kitna aya? That is 6.145, almost it will come to 6.145. So yeah, aapka kitna aaya 12.29. So now as a business, samjho aap agar koi businessman ho, to agar main aapko bolunga what is the recoverable value, you will always do what is good for the business. Aap bolenge bech ke ₹7 hi aane wala hai, but agar main use karunga to isko 12.29 aayega. So, समझने के बाद वॉट एवर इज हायर, इन दोनों में से जो भी हायर है दैट विल बिकम माई रिकवरेबल वैल्यू. बिकॉज इट्स वेरी कॉमन दैट यू विल एज अ बिजनेस यू विल डू वॉट इज गुड फॉर योर बिजनेस. अभी बेच के ₹7 है, आप यूज करके 12.29 का बेनिफिट आएगा, तो ऑफकोर्स यू विल यूज द असेट और आप बेचोगे नहीं. तो नाउ इन आर केस कैरिंग वैल्यू ऑफ द असेट, कैरिंग वैल्यू ऑफ द असेट इज 10 लैक्स एंड रिकवरेबल वैल्यू ऑफ द असेट इज 12.29. मतलब आपके बैलेंस शीट में जो भी वैल्यू दिखा रहे हो दैट इज नॉट एक्सीडिंग द रिकवरेबल वैल्यू. मतलब अगर ₹10 बता रहे हो तो ₹10 तो आपको मिलने वाला है. सो इन दिस केस देर इज नो इम्पेयरमेंट, देर इज नो इम्पेयरमेंट. क्यों? बिकॉज आपके बैलेंस शीट में वैल्यू 10 लैक्स है, बट आप वो असेट से रिकवर कितना कर सकते हो, मिनिमम 12.29 तो आप रिकवर कर ही लोगे. तो इन दिस केस यू विल से द असेट इज नॉट इम्पेयर. बट से इन दिस केस अगर असेट समझो आपको लगा कि यू विल बी ओनली एबल टू अर्न ₹1 पर एनम फॉर 12 ईयर्स, आपको पहले लगा था ₹2 बट यू थिंक ओनली ₹1 ही आ पाएगा. सो 1 into प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी फैक्टर 10% 10 ईयर्स दैट इज 6.145, दैट इज 6.14. नाउ अभी आपका रिकवर वैल्यू कितना हो जाएगा, अगेन बेच के आपको ₹7 आने वाला है, यूज करके आप 6.145 ही जनरेट कर पाओगे. सो समझने की बात है, यू वुडंट वांट टू यूज द असेट बट यू वुड लाइक लेट्स सेल इट ऑफ. सो व्हाट इज अ रिकवरेबल वैल्यू, रिकवरेबल वैल्यू इन दिस केस कम्स टू ₹7. नाउ हियर कम्स अ प्रॉब्लम, यू आर शोइंग इन योर बैलेंस शीट एक असेट है जो ₹10 का वैल्यू जो
बेसिकली व्हाट डू यू, जब असेट अपन बैलेंस शीट में कोई भी असेट बताते हैं, असेट शुड रिप्रेजेंट दी अर्निंग कैपेसिटी. यू आर ट्राइंग टू से दी असेट एज एन अर्निंग कैपेसिटी ऑफ 10 रुपीज, बट एक्चुअली आपने देखा कि यूज करने से या बेचने से रिकवरेबल वैल्यू इज ओनली 7. इन दिस केस वी विल से दैट दी असेट इज इम्पेयर्ड. सो बेसिकली व्हाट इज इम्पेयरमेंट, तो जब भी आपका whenever your carrying value is more than the recoverable amount, इस चीज को अपन बोलेंगे impairment, that your asset has been impaired. Asset का earning capacity कम हो गया है, that is impairment indicates a reduction in the earning capacity of the asset. But in case the carrying value is less than the recoverable value, तो not an issue. There is no impairment only. जो carrying value आप बता रहे हो वो बराबर है, कोई issue नहीं है. Whenever you do impairment testing, what you do is, जब भी आप impairment का testing करते हो, तब we check the carrying value with the recoverable value. Recoverable value मतलब क्या, asset को बेच के, that is net selling price, fair value of the asset minus estimated selling cost. वो उसको बोलेंगे अपन नेट सेलिंग प्राइस. तो यू चेक कि बेच के कितना पैसा आएगा, और बाय यूजिंग द असेट हाउ मच वैल्यू यू आर गेटिंग, विच एवर इज हायर, बाय विच एवर इज हायर, बिकॉज एज अ बिजनेसमैन यू विल डू व्हाट इज गुड फॉर योर बिजनेस. तो इन दिस केस व्हाट एवर इज हायर, उसके बाद आप चेक करो, इफ द कैरिंग वैल्यू इज मोर देन द रिकवरेबल अमाउंट देन दैट इज इम्पेयरमेंट, बट इफ कैरिंग वैल्यू इज लेस देन रिकवरेबल वैल्यू देन देयर इज नो इम्पेयरमेंट. तो जनरल एंट्री क्या पास करेंगे अपन, सो व्हाट इज इम्पेयरमेंट लॉस एग्जैक्टली? Impairment loss is nothing when carrying value minus recoverable value. Because carrying value ज्यादा है तो answer आपका positive में आएगा, that is your impairment loss. Are we clear? So what is journal entry? If you want to pass journal entry, will pass impairment loss. That is ENL account debit to asset. The whole amount will go into your PNL. But in case अगर आप revalue model follow कर रहे थे and you had a revaluation surplus आपके पास पड़ा था, तो जितना भी आपका impairment loss होगा, first we will take it from revaluation surplus, difference if any, then only we will take it to PNL. So in case there is an existing revaluation surplus, then the impairment loss first will be written against revaluation reserve, और अगर कोई difference होगा तो ही उसको अपन PNL में लेके जाएंगे. I hope we all are clear कि what is impairment and what is the meaning of impairment and what is the objective of this standard. Again, the objective of the standard ये है कि आप asset जो भी value पे बता रहे हो, it should not be more than the recoverable value, because आप asset बता रहे हो, अगर वो asset उतना benefit ही नहीं देने वाला है, तो बता के मतलब क्या है, asset at a higher value. So you have to impair the asset. So now, so excess loss we discussed. Now, so what if, अभी मैं आपको पूछा, what is the difference between impairment, what is the difference between impairment and downward revaluation? You must have got it out कि सर फिर impairment और downward revaluation में फर्क क्या हो गया? Largely both are same. The main thing is, जो downward revaluation होता है, it happens on specific intervals. This downward revaluation happens on specific intervals. What is specific interval? Balance sheet date हो गया, amalgamation हो गया, कुछ ना कुछ event हुआ, तो ही revaluation करेंगे. But impairment happens on specific event. Impairment happens on specific event. Specific event मतलब क्या हो गया कि अगर आपको ऐसा कोई लगा कि आपका asset impaired है, there are conditions which will be discussing later, ये आपको लग रहा है कि impairment है, तो ही we will check impairment, नहीं तो downward revaluation only happens balance sheet date पे होगा, या आपने amalgamation किया होगा तब. But impairment, if there are any indicators which exist कि impairment हुआ है, तब अपन impairment. So basically ये difference होता है दोनों का. तो लेट्स टेक अ केस, अभी मैं कोई चीज बता दो, नाउ से इन गुजरात वी ऑल नो अल्कोहल इज बैंड, ठीक है,
So say there's an alcohol manufacturing company जो गुजरात में कई सालों से थे, ठीक है, उनके फैक्ट्री का रिटर्न डाउन वैल्यू इज 10 रुपीज. नाउ वन सडन डे गुजरात में अनाउंस होता है कि लिकर बैन होने वाला है, लिकर बैन होने वाला है. सो अल्कोहल मैन्युफैक्चरिंग का कैरिंग वैल्यू कितना हो गया उसका असेट का? 10 रुपीज. नाउ सिंस अ कंपनी गवर्नमेंट इज गोइंग टू बैन अल्कोहल, तो मैं बोल सकता हूं रिकवरेबल वैल्यू क्या रहेगा? सी, नेट सेलिंग प्राइस तो जीरो ही रहेगा, कोई आपका असेट खरीदने को रेडी नहीं होगा, फेयर वैल्यू जीरो ही रहेगा. इनफैक्ट वैल्यू इन यूज, नाउ सिंस यू आर बैनिंग, आपका कंपनी बंद हो रहा है, गवर्नमेंट अल्कोहल ही बैन कर रहा है, तो वैल्यू इन यूज भी कितना हो जाएगा आपका? जीरो. तो भी इस केस में क्या करेंगे अपन, इस केस में अपन क्या करेंगे? इनफैक्ट क्या होगा बताए? नाउ यू कैनॉट कीप द फैक्ट्री ऑल्सो, आपको उल्टा और 2 रुपीज लग जाएगा, उल्टा आपको और 2 रुपीज लग जाएगा टू क्लियर द फैक्ट्री. आपको सब खर्चा लगेगा टू बेसिकली क्लियर द फैक्ट्री, फैक्ट्री बंद करना पड़ेगा और खर्चा लग जाएगा आपको. सो नाउ माई क्वेश्चन इज हाउ मच ऑफ इम्पेयरमेंट लॉस आई विल रिकॉर्ड. इनफैक्ट मैं बोलता हूं इधर नेट सेलिंग प्राइस तो आपको -2 आ जाएगा, उल्टा आने की जगह आपको देना पड़ेगा. कैरिंग वैल्यू 10 है, रिकवरेबल वैल्यू -2 है. सो टिल व्हाट आप इंपेयरमेंट लॉस कितना रिकॉग्नाइज करते हो? माई क्वेश्चन इज ऑफ हाउ मच इंपेयरमेंट लॉस कैन यू रिकॉग्नाइज? कैन यू डू -10 12 का करे कि 0 का करे? व्हाट इज द थिंग, व्हाट विल यू डू? बोलो, फैक्ट्री बंद होने वाला है, वैल्यू न्यू 0 है, नेट सेलिंग प्राइस भी 0, उल्टा आपको 2 रुपीज और देना पड़ेगा फैक्ट्री को क्लोज करने के लिए, खर्चे रहेंगे. तो इस केस में व्हाट विल वी डू? सो द मैक्सिमम अमाउंट, स्टैंडर्ड क्या बोलता है, द मैक्सिमम अमाउंट यू कैन राइट ऑफ, मैक्सिमम अमाउंट यू कैन राइट ऑफ एज इंपेयरमेंट इज द एंटायर कैरिंग वैल्यू, इज द एंटायर कैरिंग वैल्यू ऑफ द असेट. मतलब आपका जो भी कैरिंग वैल्यू है, आपका जो भी कैरिंग वैल्यू आप उतना पूरा का पूरा राइट ऑफ कर सकते हो, बट नथिंग मोर देन दैट. वंस द असेट इज ब्रॉट टू 0, इन डेज 36 खत्म हो जाएगा. जो 2 रुपीज का है, दिस इज लाइक अ प्रेजेंट ऑब्लिगेशन, ये आपको देना पड़ेगा, यू कैन नॉट रन अवे फ्रॉम दिस. तो दिस गेट्स कवर्ड अंडर इन डेज 37 प्रोविजन. 37 प्रोविजन क्या बोलता है कि अगर एक प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है तो आपको प्रोविजन बनाना पड़ेगा. तो मैक्सिमम अमाउंट जो आप राइट ऑफ कर सकते हो, इस केस में आप क्या करोगे? इंपेयरमेंट लॉस टू ईपीई. सो मैक्सिमम अमाउंट दैट यू कैन राइट ऑफ इज टू द एक्सटेंट ऑफ इट्स कैरिंग वैल्यू. कैरिंग वैल्यू अगर 10 है तो मैक्सिमम लॉस ऑफ 10 का ही राइट ऑफ कर सकते हो. बाकी अगर 2 रुपीज का डिस्पोजल कॉस्ट आ गया, 2 रुपीज आपको और देना पड़ेगा, तो दैट डिस्पोजल कॉस्ट विच इज नॉट पेबल नाउ, यू विल क्रिएट अ प्रोविजन. This will get covered under Ind AS 37 because a present obligation exists karta hai as on today to repay or to pay the amount, that is 2 rupees. Are we clear? Okay, so let's move ahead. Now, the standard has issued some guidelines. The standard has issued some guidelines for value in use. Standard has issued some guidelines for value in use. वैल्यू इन यूज मतलब क्या? असेट को यूज करके आपको कितना बेनिफिट आएगा. सो व्हाट डू वी डू? प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फ्यूचर कैश फ्लोस, उससे अपन वैल्यू इन यूज डिटरमाइन करते हैं, करेक्ट? सो सबसे पहला गाइडलाइन गवर्नमेंट इंडिया क्या बोलता है, दैट व्हाट एवर कैश इनफ्लो वी रिकॉर्ड, कैश इनफ्लो जितना भी आपका कैश इनफ्लो आएगा शुड बी कैलकुलेटेड before deducting interest and tax. Before deducting interest and tax. Here, what is our aim? Our aim is to measure the operating efficiency of the asset. Ki asset main operation se kitna paisa generate kar sakta hai. Here we are not concerned ki dekho, interest and tax to comes after operation. Ek bar aapka operation se revenue generate ho gaya, uske baad aap interest pay karoge, uske baad tax pay karoge. So here, what is the aim of value in use? You want to see ki asset ke operation se kitna value aayega. For example, samjho, there's a company, koi company apne khud ke own money se finance kar raha hai. Someone is taking a loan. Abhi, that is not the problem. Asset ka issue nahi, aap khud ke paise se raise karo ki loan se paise se karo.
दैट वॉन्ट इंक्रीज द वैल्यू ऑफ द असेट. सो असेट का वैल्यू अगर आपको निकालना है तो यू ऑलवेज हैव टू चेक द ऑपरेटिंग प्रॉफिट. ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब क्या, ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या हो गया, दैट इज अर्निंग्स बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स. यू मे बी सब्जेक्टेड टू टैक्स, यू मे नॉट बी सब्जेक्टेड, आपको वो स्पेशल टैक्स हॉलीडेज होगा, ये होगा वो होगा, तो वो सब असेट का वैल्यू कम या ज्यादा नहीं करेगा. सो अगर आपको निकालना है ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो आपका जो भी कैश फ्लो होगा दैट शुड बी प्योर एंड प्योर ओनली फ्रॉम ऑपरेशन, दैट हैज टू बी ईबीआईटी, दैट इज अर्निंग्स बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स. नाउ सिंस आपकी जो भी कैश फ्लो, सिंस ऑल द कैश फ्लोज वॉट वी आर टेकिंग आर बिफोर डिडक्टिंग इंटरेस्ट एंड टैक्स, बिफोर डिडक्टिंग इंटरेस्ट एंड टैक्स, तो ये जो भी आप कैश फ्लो जनरेट कर रहे हो, दीज बोथ आर एट्रीब्यूटेबल. मान सके द टोटल कैश फ्लो जो भी आप जनरेट कर रहे हो, दे आर एट्रीब्यूटेबल टू डेट ऑल्सो एंड इक्विटी ऑल्सो. जब आपने बिजनेस में इन्वेस्ट किया होगा, कैश फ्लो जनरेट किया होगा, सो नाउ बिकॉज आप देख रहे हो इंटरेस्ट और टैक्स के पहले, तो ये जो भी आप कैश फ्लो है दैट इज एट्रीब्यूटेबल टू बोथ डेट एंड इक्विटी. सर वाई आर वी स्टडिंग दिस, वी आर स्टडिंग दिस बिकॉज आप जो भी डिस्काउंटिंग रेट यूज करोगे, वॉट एवर डिस्काउंटिंग रेट यू विल यूज टू डिस्काउंट द कैश फ्लोज, वो कॉस्ट ऑफ इक्विटी या कॉस्ट ऑफ डिबेंचर्स वैसा कुछ भी नहीं रहेगा, बट सिंस द कैश फ्लोज आर एट्रीब्यूटेबल टू बोथ, वी विल टेक वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल, दोनों को कंसिडर करेंगे, बट दिस विल बी प्री टैक्स. आर वी क्लियर? ग्रेट, चलो. सो लेट्स गो ऑन टू द थर्ड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट, दैट इज सैलवेज वैल्यू. वी विल ऑल्सो कंसिडर वैल्यू इन यूज के टाइम पे. अगर आपने आपको कैपिटल बजटिंग याद रहेगा, कैपिटल बजट में क्या रहता है, व्हेनेवर वी चेक द एफिशिएंसी ऑफ द असेट, लास्ट में अपन टर्मिनल वैल्यू और सैलवेज वैल्यू भी लेते हैं. सो सैलवेज वैल्यू हियर ऑल्सो has to be considered, salvage value to be considered while valuing asset. So value use करने के लिए आपको salvage value को भी consider करना पड़ेगा. Next, third, we do not consider, this is a very important point, that we do not consider fictitious benefit cost. मतलब let me give you an example. Say I have a dance studio जिसका मैं impairment check कर रहा हूँ, that is in say Borivali और अंधेरी. Now मैंने ऐसा बोला कि now I will shift the dance studio to South Bombay Nepean Sea Road. Big customers will come, so my value in benefit भी बढ़ जाएगा, तो मेरा value in use का भी set का value भी बढ़ जाएगा. Standard क्या बोलता है, आपने कुछ अग्रीमेंट किया है, इज देयर अ कॉन्ट्रैक्ट, हैव यू ऑलरेडी शिफ्टेड. अगर ऐसा सब है, बेसिकली इज देयर अ कमिटमेंट, आप जो भी बोल रहे हो वो एक्चुअली होने वाला है. अगर होने वाला है तो ही आप उसको यूज, तो ही आप उसको वर्किंग में ले सकते हो. व्हाट आर वी सेइंग, वी डू नॉट कंसिडर फिक्टिशियस बेनिफिट कॉस्ट, वी डू नॉट कंसिडर फिक्टिशियस बेनिफिट कॉस्ट फ्रॉम फ्यूचर रिस्ट्रक्चरिंग, फ्रॉम फ्यूचर रिस्ट्रक्चरिंग और एक्सपेक्टेड फ्यूचर इंप्रूवमेंट unless entity is committed टू रिस्ट्रक्चरिंग. मतलब क्या, जो मैंने आपको स्टूडियो वाला एग्जाम्पल दिया कि आप बोल रहे हो कि आप स्टूडियो शिफ्ट करने वाले हो, agreed, आप डिपेंसी रोड में लेने भी वाले हो, आपने सबको बोल दिया है, बट वॉट इज दी ट्रूथ बिहाइंड दैट, आर यू कमिटेड डूइंग, आपने कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, कुछ एडवांस पे किया, तो आप कैसे बोल सकते हो कि आप उधर जाओगे तो आपके पास और कस्टमर आएंगे. यू नेवर नो. बेसिकली ख्याली पुलाव अगर आप पका रहे हो तो स्टैंडर्ड विल नॉट अलाउ. अगर आपको लग रहा है कि मैं वो असेट से यूज वैल्यू यूज बढ़ेगा, तो जब बढ़ेगा तब करो. अभी आज के डेट में तो कुछ नहीं है. टुडे यू आर नॉट कमिटेड, आपने कोई प्रॉपर्टी लिया नहीं, आपने कोई अग्रीमेंट साइन नहीं किया है, सो यू कैन नॉट टेक इट एज अ पार्ट ऑफ वैल्यू इन यूज.
सो व्हाट डज द स्टैंडर्ड से, वी डू नॉट कंसीडर फिक्टिशियस बेनिफिट, मतलब ख्याली में आपने बोला कि हाँ ये भी होगा वो भी होगा, बॉस किधर है, वेयर इज द ग्राउंड वर्क फ्रॉम फ्यूचर रिस्ट्रक्चरिंग. सो टिल द टाइम आपका ये सब इन प्लेस नहीं है, दैट इज अनलेस द एंटिटी इज कमिटेड टू रिस्ट्रक्चरिंग, तब तक वो असेट से जो भी वैल्यू न्यूज, जो भी बेनिफिट आने वाला है, यू कैन नॉट कंसिडर दैट. फोर्थ पॉइंट, नाउ देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि यू माइट हैव फॉरेक्स कैश इनफ्लो ऑल्सो. जरूरी थोड़ी है कि असेट आपको INR का कुछ होगा, दे कैन बी पॉसिबल कि फॉरेक्स कैश फ्लो भी होगा. तो क्या करेंगे फॉरेक्स कैश फ्लो के इसमें, वी हैव टू कन्वर्ट इट इन रुपीज, कुछ ना कुछ तो अपने को इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा. तो देयर आर टू ऑप्शंस, या तो आप क्या करो, यू कन्वर्ट, फर्स्ट ऑप्शन यू कन्वर्ट ऑल द कैश फ्लोस जो डॉलर्स में है, सपोज आपके कैश फ्लो डॉलर में, इन रुपीज, टेकिंग अ फॉरवर्ड एक्सचेंज रेट ले लो कोई भी, ठीक है, टेक अ फॉरवर्ड एक्सचेंज रेट एंड देन डिस्काउंटेड, ठीक है. और व्हाट यू कैन डू इज लेट द कैश फ्लोस बी इन डॉलर, कैश फ्लो को आप डॉलर में रहने दो, यूज फॉरेन डिस्काउंटिंग रेट, यूज अ फॉरेन डिस्काउंटिंग रेट, आप सब कैश फ्लोस को डॉलर में रखो, डॉलर का एक डिस्काउंटिंग रेट लो, डॉलर में ही उसको डिस्काउंट करो एंड गेट द प्रेजेंट वैल्यू इन डॉलर, एंड देन व्हाट यू डू इज ये जो भी आएगा इस पे स्पॉट रेट लगा दो, इसको मल्टीप्लाई कर दो बाय स्पॉट रेट, आपको INR में वैल्यू मिल जाएगा. सो नाउ व्हाट टू डू, कौन सा मेथड अपने को फॉलो करने का. स्टैंडर्ड बोलता है ऑलवेज फॉलो सेकेंड मेथड. व्हाई, बिकॉज आप अगर देखोगे ऑलरेडी अपन इतना स्पेक्युलेशन कर रहे हैं, सबसे पहले अपन ने कैश फ्लो निकाले डॉलर में वो भी एक स्पेक्युलेशन है, फॉरवर्ड रेट में कर रहे हैं वो भी एक स्पेक्युलेशन है, उसको डिस्काउंट कर रहे हैं वो भी एक स्पेक्युलेशन ही पूरा. सेकेंड केस में क्या बोल रहे हैं, एटलीस्ट जितना पॉसिबल है यू रिड्यूस द स्पेक्युलेशन, लेट इट बी इन डॉलर्स, कन्वर्टेड इन फॉरन डिस्काउंटिंग रेट, उसको डॉलर में रहने दो और आज के रेट में ला दो, स्पॉट रेट तो है तो दैट इज नॉट अ स्पेक्युलेशन ओनली. सो इफ यू हैव बीन आस्क्ड टू चूज बिटवीन फर्स्ट एंड द सेकंड मेथड, वी विल ऑलवेज गो फॉर द सेकंड मेथड. व्हाई, बिकॉज देयर आर लेस स्पेक्युलेशन देन द फर्स्ट वन. नेक्स्ट, नाउ देयर इज समथिंग नोन एज डीकमिशनिंग एंड साइट रिस्टोरेशन ऑब्लिगेशन. ये अपन ने, वी हैव डिस्कस दिस इन ब्रीफ इन Ind AS 16, दैट इज PPE में. वॉट इज डीकमिशनिंग एंड साइट रिस्टोरेशन, अपन क्या करते हैं, जितना भी ऑब्लिगेशन, जितना भी प्रेजेंट ऑब्लिगेशन होता है, वी क्रिएट अ प्रोविजन. नाउ व्हाट हैपेंस ओवर हियर इज, व्हाट इज द स्टैंडर्ड सेइंग, इफ द असेट इज सब्जेक्ट टू डीकमिशनिंग एंड साइट रिस्टोरेशन, होता क्या, देखो आपका कैरिंग वैल्यू है, ठीक है, वन सेकेंड, से दिस इज योर बैलेंस शीट, ओके, बैलेंस शीट में यू हैव PPE एट 99 एंड समझो आपका साइट रिस्टोरेशन का प्रोविजन है 11 rupees, ठीक है. नाउ हाउ डू वी डू इंपेयरमेंट टेस्टिंग, इंपेयरमेंट टेस्टिंग के लिए अपन क्या करते हैं, वी डू कैरिंग वैल्यू और उसको अपन कंपेयर करते हैं विथ रिकवरेबल वैल्यू. रिकवरेबल वैल्यू मतलब क्या, नेट सेलिंग प्राइस एंड वैल्यू इन यूज. नाउ समझो आपको असेट का फेयर वैल्यू, मतलब दैट इज द नेट सेलिंग प्राइस या वैल्यू न्यूज, आपको बोला है 98. सो व्हेनेवर दिस वैल्यू ऑफ 98 इज गिवन, सामने वाला बायर क्या बोल रहा है, आई एम नॉट ओनली टेकिंग द पीपीई बट मैं साथ में उसका ऑब्लिगेशन भी लेके जाने वाला हूं. व्हेनेवर द वैल्यू इज ऑफ 98 इज बीइंग कोटेड, वो वैल्यू किसके लिए, नॉट ओनली फॉर द पीपीई, आई विल टेक द पीपीई ऑल्सो एंड आई विल टेक द साइट रिस्टोरेशन ऑब्लिगेशन ऑल्सो. सो बेसिकली व्हाट आई एम ट्राइंग टू से ओवर हियर इज कि कभी भी ऐसा रहेगा तो ऑलवेज वी हैव टू गिव द वैल्यू, जो भी आपका रिकवरेबल वैल्यू है कि जो भी कैरिंग वैल्यू है, दैट शुड बी नेट ऑफ डीकमिशनिंग एंड साइट रिस्टोरेशन. मतलब अगर कैरिंग वैल्यू, अगर मैं आपको बोलूंगा कैरिंग वैल्यू क्या, आप बोलोगे 99, ठीक है, पर आप बोलोगे रिकवरेबल वैल्यू सर 98 है, बट आप समझो ये 98 जो कोट किया है दैट इज नॉट फॉर पीपीई, दैट इज फॉर बोथ. इनफैक्ट अगर उसको पीपी के लिए खाली कोट करना होता तो ही वुड हैव कोटेड मिनिमम ऑफ 109 होता, 11 rupees का ऑब्लिगेशन होता तो 98 होता. अगर पीपी के लिए कोट करना होता तो 109 कोट करता, बट व्हेन ही इज कोटिंग 98 वो बोल रहा है कि आई विल बी टेकिंग द पीपी ऑल्सो एंड उसके साथ में ऑब्लिगेशन भी लेके जाऊंगा.
तो आपका कैरिंग वैल्यू तो हमेशा 99 भी दिखेगा, बिकॉज वो असेट साइड रिस्टोरेशन लाइबिलिटी भी दिखेगा जैसे दिख रहा है. तो नाउ टू मेक इट वन टू वन कंपेरिजन, सिंस दिस इज नेट ऑफ, ये जो 98 है वो नेट ऑफ करके आया है, तो आपका जो कैरिंग वैल्यू है उसमें से भी आपको साइड प्रोविजन लेस करना पड़ेगा. दैट इज 99 माइनस 11, दैट इज 88 रुपीज. तो ही जाके वन टू वन कंपेरिजन होगा. सो बेसिकली जस्ट टू समराइज, कैरिंग वैल्यू में या रिकवरेबल वैल्यू में आपको अगर वैल्यू दिया है, दैट शुड ऑलवेज बी नेट ऑफ साइट रिस्टोरेशन. अगर करुण के बोला है कि समझो नेट सेलिंग प्राइस इज एट से 100 रुपीज विदाउट विदाउट कंसिडरिंग प्रोविजन, विदाउट कंसिडरिंग साइट रिस्टोरेशन, तो आपको इधर से भी लेस करना पड़ेगा. हमेशा कैरिंग वैल्यू रिकवरी वैल्यू दोनों हमेशा जो रहेंगे वो नेट ऑफ साइट रिस्टोरेशन रहना चाहिए, तो ही वन टू वन कंपेरिजन पॉसिबल है. अगर 98 में, अगर ये केस में 98 में था कि वो पीपी भी लेके जाएगा, ऑब्लिगेशन भी लेके जाएगा, बट कैरिंग वैल्यू 99 का था, तो दोनों को कंपेयर करने के लिए दोनों को अपने को नेट ऑफ साइट रिस्टोरेशन लाना पड़ेगा. तो अगर आपको बोला है कि नेट सेलिंग प्राइसेस 100 विदाउट कंसिडरिंग साइट रिस्टोरेशन, तो यू हैव टू रिड्यूस द साइट रिस्टोरेशन एंड यू हैव टू गेट दी प्रॉपर रिकवरेबल वैल्यू विच विल बी कंपेयर्ड विद दी कैरिंग वैल्यू. आर वी क्लियर? लेट्स टेक एन इलस्ट्रेशन ऑन दिस पर्टिकुलर सिचुएशन ओनली. सो कम ऑन पेज नंबर 5.2, इलस्ट्रेशन नंबर 1. 5.2 इलस्ट्रेशन नंबर 1. सो व्हाट आर दे सेइंग? अ कंपनी ऑपरेट्स अ माइन इन अ कंट्री वेयर लेजिस्लेशन रिक्वायर्स दैट द ओनर मस्ट रिस्टोर द साइट ऑन कंप्लीशन ऑफ इट्स माइनिंग ऑपरेशन. द कॉस्ट ऑफ रिस्टोरेशन इंक्लूड्स द रिप्लेसमेंट ऑफ द ओवरबर्डन व्हिच मस्ट बी रिमूव्ड बिफोर माइनिंग ऑपरेशन कमेंसेस. अ प्रोविजन फॉर द कॉस्ट टू रिप्लेस द ओवरबर्डन was recognized as soon as the overburden was removed. The amount provided for recognition as part of the cost of the mine and is being depreciated into the mine's useful life. The carrying amount of the provision for site restoration is 500, which is equal to present value of the restoration cost. तो जब भी अपन asset को initial recognize करते हैं, अपन क्या करते हैं? We add the present value of site restoration to the cost of the asset. So here 500 rupees is the present value of the site restoration cost. The entity is testing the mine for impairment. Testing the mine for impairment मतलब क्या? Carrying value को compare कर रहे होंगे recoverable value से, correct? The cash generating unit for the mine is the mine as a whole. What is cash generating unit? अपन आगे discuss करने वाले हैं. Cash generating unit basically ऐसा unit होता है which independently generates cash flow, which will be discussing it in the further standard. The entity has received various offer to buy the mine at price of around 800. मतलब net selling price अपने को offer आया है आपको बेचना हो तो, that is 800 rupees. The price reflects the fact that the buyer will assume the obligation to restore the overburden. वो लोग बोल रहे हैं कि ये value जो है, they have already considered site restoration का obligation. That should have happened. Just correct. Disposal cost of the mine are negligible. The value in use of the mine is approximately 1200, excluding restoration cost. The carrying amount of the mine is 1000. Is the mine required to be impaired? So what did we do in the value in use ka apne first point mein kya padha tha? That aapka jo bhi carrying value hai ki recoverable value, that should be नेट ऑफ दी साइट रिस्टोरेशन कॉस्ट. आपका कैरिंग वैल्यू आपके बैलेंस शीट में कैसा दिख रहा होगा? इफ दिस इज योर बैलेंस शीट, माइन दिख रहा होगा ऐसा पीपी 1000 रुपीज और साइट रिस्टोरेशन दिख रहा होगा 500 रुपीज, करेक्ट? सो कैरिंग वैल्यू तो नाउ दिस इधर जो नेट सेलिंग प्राइस है, जो भी नेट सेलिंग, दैट इज नेट ऑफ वैल्यू इन यूज का प्रॉब्लम है. इन लोगों ने रिस्टोरेशन कॉस्ट को एक्सक्लूड नहीं, इन लोगों ने एक्सक्लूडिंग लिया है, और कैरिंग वैल्यू में कभी भी रिस्टोरेशन कॉस्ट वो अलग से आपका दिखने वाला. तो व्हाट विल यू डू? आप अभी क्या करोगे इसमें से, बिकॉज दिस इज एक्सक्लूडिंग साइट रिस्टोरेशन कॉस्ट, जितना भी साइट रिस्टोरेशन का प्रोविजन रहता है वो आप लेस करोगे टू मेक इट वन टू वन कंपैरिजन. अभी क्या हो जाएगा? व्हाट इज द कैरिंग वैल्यू? इज 500. रिकवरी वैल्यू कितना हो जाएगा? 800. और ये कितना हो जाएगा? 1200 माइनस 500, दैट विल बिकम
700. So what will the recoverable value, whichever is higher, that is 800. So now tell me, is the asset impaired or no? आपके बैलेंस शीट में कैरिंग वैल्यू 500 है, रिकवरेबल वैल्यू इज 800. सो इन दिस केस द असेट इज नॉट इम्पेयर्ड. दिस केस द असेट इज नॉट इम्पेयर्ड. तो बेसिकली जब भी आपके पास साइट रिस्टोरेशन का प्रोविजन होगा, एग्जाम में ऐसा कुछ आएगा, तो ऑलवेज योर कैरिंग वैल्यू, योर नेट सेलिंग प्राइस या वैल्यू न्यूज, तीनों शुड बी नेट ऑफ दी साइट रिस्टोरेशन ऑब्लिगेशन. एनएसपी नेट सेलिंग प्राइस में ऑलरेडी नेट ऑफ था तो अपन ने लेस नहीं किया, बट वैल्यू इन यूज में नहीं था, कैरिंग वैल्यू में भी नहीं रहेगा, तो अपन हमेशा उससे लेस करेंगे एंड देन वी चेक फॉर इम्पेयरमेंट. अभी क्लियर? अभी क्लियर गाइस? चलो. सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट. नेक्स्ट पार्ट वी कम नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट इज टाइमिंग ऑफ इम्पेयरमेंट टेस्टिंग. की वेन डू वी हैव टू टेस्ट एग्जैक्टली? दिस इज नॉट लाइक बैलेंस शीट, जैसा कि आप हर एवरी बैलेंस शीट डेट पे करो, बट वॉट इज द टाइमिंग ऑफ इम्पेयरमेंट टेस्टिंग? तो इफ यू रिमेंबर, वेन वी डिड इनटेंजिबल्स, वी हैड सीन दैट देयर आर थ्री थिंग्स जिसका एनुअल इम्पेयरमेंट टेस्टिंग होता है. एनुअल इम्पेयरमेंट टेस्टिंग, इफ यू रिमेंबर, इन डेज 38 इनटेंजिबल्स जब अपन ने किया था, वी डिस्कस अबाउट थ्री काइंड ऑफ असेट जहां पे एनुअल इम्पेयरमेंट होता है. दैट इज The first type is intangibles under development. This is just a revision of what we have done. Second, intangibles with indefinite life. जैसे brand हो गया, logo हो गया, जिसका life indefinite है, we cannot amortize it, but we have to check for annual impairment. And last one is goodwill, which you have acquired under business combination. This three kind of assets, इनका आपको annually check करना है. Irrespective indicators exist करते हैं नहीं करते, these are subjected to annual impairment. And बाकी all other asset, we do impairment testing. Only when indicators exist. Indicators मतलब क्या? You can say, I'll just give you a illustrative list. एक list मैं आपको देता हूँ. जैसे there can be internal indicators and there can be external indicators also. Now internal indicators जैसे कैसे? Physical damage to asset. अगर asset को आप मतलब फैक्ट्री में आप असेट डैमेज हो गया कुछ रीजन से, मशीन टूट गया, सम अदर थिंग हैपेंड, सो अगेन अगर कुछ डैमेज हुआ तो दैट्स एन इंडिकेटर कि असेट इज बीइंग इंपेयर्ड. और कोई असेट से आपको कंटिन्यूड कैश लॉस आ रहे हैं, यू आर ट्राइंग बट असेट इज नॉट एबल टू जनरेट प्रॉफिट, बट उससे कैश लॉस ही हो रहा है, तो अगेन दैट इज एन इंडिकेटर कि असेट इज इंपेयर्ड. एक्सटर्नल इंडिकेटर में कैसे हो सकता है? एडवर्स टेक्नोलॉजिकल चेंज. आई गिव यू एग्जाम्पल ऑफ एडवर्स टेक्नोलॉजिकल चेंज. इफ यू रिमेम्बर, कैमरास में जब पहले लाइक अभी से 20 ईयर्स बैक कोडाक के रोल्स आते थे जो 32 फोटोज लेते थे, यू क्लिक वंस एंड उस टाइम बहुत प्रॉब्लम होता था कि आप वापस, अगर आपने एक बार फोटो ले लिया तो वापस यू कैनॉट डू एनीथिंग. सो देन लेटर वॉट हैपेंड कि डीजी कैम का टाइम आ गया, सो देर वॉज एन एडवर्स टेक्नोलॉजिकल चेंज. तो अगर अभी कोडाक के पास जो भी ये कोडैक फिल्म वो रोल बनाएगी, जो भी असेट है, बेसिकली जैसे टेक्नोलॉजिकल चेंज हो गया वो असेट काम का नहीं है, असेट हो गया इम्पेयर. सो दैट्स एन एक्सटर्नल इंडिकेटर की इम्पेयरमेंट हुआ है असेट में. और यू कैन से लीगल प्रोहिबिशंस लाइक द अल्कोहल बैन इन गुजरात. ऑल द अल्कोहल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो भी होगी गुजरात में, सबके असेट्स इम्पेयर हो गए बिकॉज रिकवरेबल वैल्यू कुछ है नहीं, यू कैन नॉट यूज द असेट, कोई सेल भी करोगे तो उसका भी कुछ आने नहीं वाला है. सो अगेन इफ एनी लीगल प्रोहिबिशन इज देयर देन इट्स एन एक्सटर्नल इंडिकेटर की इंपेयरमेंट हुआ हो सकता है, तो यू हैव टू चेक फॉर इंपेयरमेंट. और यू कैन से एंट्री ऑफ अ स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिशन. एंट्री ऑफ द स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिशन, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आई विल गिव यू जियो. द मोमेंट जियो केम, वोडाफोन के जितना भी जितने भी टावर से जो भी था वो सबका असेट जनरेटिंग कैपेसिटी, सबके लॉसेस, सबके प्रॉफिट्स कम हो गए बिकॉज एक स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिशन आ गया.
सो अगेन देयर इज एन इंडिकेटर की असेट्स मस्ट बी इंपैक्ट, जो भी आपके वैल्यू नाउ वी वोडाफोन के बैलेंस में जो भी असेट का वैल्यू था उसका रिकवर वैल्यू कम ही होगा बिकॉज मार्केट ही इतना क्रैश हो गया था. सो अगेन एंट्री ऑफ अ स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिशन में ऑल्सो इंडिकेट दैट देयर कुड बी इंपेयरमेंट. सो नाउ जस्ट टू टॉक यू दैट स्टैंडर्ड, दिस स्टैंडर्ड आई एम टॉकिंग अबाउट द स्कोप, चलो लेट्स टॉक अबाउट द स्कोप ऑफ द स्टैंडर्ड, दैट दिस स्टैंडर्ड डज नॉट अप्लाई टू इन्वेंट्री. This standard does not apply to inventory because agar inventory, when we do accounting standard 2 of inventory, so whenever we do jo impairment ke principles hai wo already standard mein hai. Kaise, what do we do in inventory valuation? Cost or NRV, whichever is lower. Ye to apan kar rahe idhar bhi. In impairment mein kya kar rahe? Cost dekh rahe, that is carrying value, aur NRV matlab इन्वेंट्री में तो वी वॉन्ट टू सेल, तो उसमें वैल्यू न्यूज होता नहीं है. यर वी रिकवर वैल्यू में अपन वैल्यू न्यूज भी पकड़ते हैं. सो इंपेयरमेंट का जो मेन प्रिंसिपल है कि असेट शुड नॉट बी मोर देन द रिकवरेबल अमाउंट, वो ऑलरेडी प्रिंसिपल आपके इन्वेंट्री में है, तो वो अपन इंपेयरमेंट कभी भी इन्वेंट्री पे नहीं लगेगा. बट वेन वी डू पीपीई फिक्स असेट का अपन देखते हैं, अगर कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहे हैं, वी नेवर कंपेयर विद जो भी अपना कॉस्ट होता है या जो भी WDV होता है, वी नेवर कंपेयर इट टू फेयर वैल्यू. So hence this accounting standard impairment is essentially applicable. Impairment is essentially applicable to PPE, that is Ind AS 16, intangibles 38 and investment property, that is Ind AS 40. तो यहां पे आप कुछ ऐसे टाइप के कोई भी एसेट होंगे, यू हैव टू अप्लाई इंपेयरमेंट प्रिंसिपल्स एंड चेक फॉर इंपेयरमेंट टेस्टिंग इफ एनी इंडिकेटर्स एग्जिस्ट दैट द असेट कुड बी इंपेयर्ड. सो नाउ लेट्स कम ऑन टू इलस्ट्रेशन, इलस्ट्रेशन नंबर 2 ऑफ योर थ्योरी बुक. कम ऑन पेज नंबर 5.3 ऑफ योर थ्योरी बुक, इलस्ट्रेशन नंबर 2. East Limited owns a machine which is used in the manufacture of steering wheels, which are sold directly to major car manufacturers. The machine was purchased on 1st April 2011 at a cost of rupees 5 lakh through a vendor financing agreement on which interest is being charged at the rate of 10% per annum. Basically, higher purchase ka jo indicating ki vendor financing, aisa kuch arrangement mein you have bought it. During the year ended 31st March 2013, East sold 10,000 steering wheels at a selling price of 190 per wheel. The most recent financial budget, which is approved by East management, covering the period 1st April 2013 to 31st March 18, that is 5 years, indicate that the company expects to sell each steering wheel for rupees 200 during 13-14. And the price rising in the later years is lined with a forecast inflation of 3% per annum. During the year ended 31st March 2014, East expects to sell 10,000 steering wheels. The number forecast to increase by 5% each year until 31st March 2018. East estimates that each steering wheel cost 160 to manufacture, which includes 110 of variable cost, 30 share of fixed overheads and 20 rupees transport cost. Costs are expected to rise by 1% during 14-15 and then by 2% per annum until 31st March 2018. During 15-16, the machine will be subject to a regular maintenance costing 50,000. In 13-14, East expects to invest in a new technology costing 1 lakh. Technology will reduce the variable cost of the manufactured steering wheel from 110 to 100 and the share of fixed overheads from 30 to 15, subject to availability of technology which is still under development. East is depreciating the machine using the straight line method over machine 10-year estimated useful life. The current estimate, that is based on the similar asset that have reached the end of the useful life of the disposal proceeds from selling the machine, is 80,000 net of disposal cost. East expects to dispose of the machine at the end of March 2018. East has determined a pre-tax discount rate of 8%, which reflects the market assessment of the time value of the money and the risk associated with this asset. Assume a tax rate of 30%
what is the value in use of the machine in accordance with Ind AS 36. So basically ये लोग ने एक मशीन का अपने को डेटा दिया है एंड दे हैव आस्क्ड अस टू कैलकुलेट व्हाट इज द वैल्यू इन यूज. वैल्यू इन यूज मतलब क्या? प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑल द फ्यूचर कैश फ्लोज. दे हैव गिवन अस ऑल द डेटा व्हाट एवर द फ्यूचर कैश फ्लोज आर पॉसिबल. सो विल स्टार्ट विथ इलस्ट्रेशन नंबर टू. वी हैव ऑलरेडी रेड द क्वेश्चन. सो नाउ जो अपने वैल्यू एंड यूज के टाइम पे डिस्कस किया था, वी डिस्कस फ्यू ऑफ द गाइडलाइंस ऑफ वैल्यू एंड यूज. विल अप्लाई द सेम गाइडलाइन. फर्स्ट गाइडलाइन अपन ने क्या बोला था? इट शुड बी कैश फ्लो फ्रॉम द ऑपरेटिंग एक्टिविटीज ओनली. प्योर एंड प्योर खाली ऑपरेटिंग एक्टिविटीज का होना चाहिए. हियर वी हैव एंटर्ड इनटू अ हायर परचेज अग्रीमेंट एक वेंडर के साथ. वी हैव एंटर्ड इनटू अ फाइनेंसिंग अग्रीमेंट. तो उसको जो भी इंटरेस्ट पे करे वी विल इग्नोर बिकॉज दैट इज द कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी. अपने को फाइनेंसिंग एक्टिविटी कैश फ्लो चाहिए ही नहीं. वी वॉन्ट ओनली कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज. देयरफॉर जो 10% इंटरेस्ट है, 10% इंटरेस्ट ऑन वेंडर विल बी इग्नोर्ड. कोई लेना देना नहीं. दैट्स कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी. वी हैव बीन गिवन इनकम टैक्स रेट 30%. अगेन वो सब इनकम टैक्स है. टैक्स रेट 30% का जो भी है वो अपन इग्नोर करेंगे बिकॉज अगेन वी हैव टू कैलकुलेट द कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज. दैट इज ऑपरेटिंग प्रॉफिट. ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब क्या था? अर्निंग्स बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स. तो इंटरेस्ट एंड टैक्स रेट जो भी एडजस्टमेंट आएगा वी विल नॉट फैक्टर इट ओवर यू. आफ्टर दैट नाउ दे हैव गिवन वन थिंग. इफ यू सी ईस्ट एक्सपेक्ट्स टू इन्वेस्ट इन अ न्यू टेक्नोलॉजी 1 lakh. Technology will reduce the variable cost from 110 to 100, fixed overheads 30 to 50, subject to availability of technology which is still under development. अपन ने पहले बोला था जो भी cash inflow outflow आएगा, that is expected to rise from future restructuring. या future कुछ improvement होगा. So till the time entity is not committed, we will ignore. ये सब मैं clearly बोला है. It is still under development. कुछ भी groundwork paper पर कुछ भी नहीं है. तो whatever कॉस्ट ऑफ इनकर्ड 1 lakh जो भी आप इनकर करने वाले हो या जो भी बेनिफिट्स आने वाले वो सब इग्नोर करें. दिस पॉइंट इज जस्ट गिवन टू कंफ्यूज यू जस्ट टू टेस्ट दैट जस्ट टू दे जस्ट वांट टू टेस्ट द प्रिंसिपल कि एनी कैश फ्लो फ्रॉम एक्सपेक्टेड एनी कैश फ्लो विच इज एक्सपेक्टेड टू राइज फ्रॉम एन फ्यूचर इंप्रूवमेंट टिल द टाइम एंटिटीज कमिटेड उसको अपन इग्नोर करेंगे. तो द होल पॉइंट विल बी इग्नोर. भले फिर आपने एक्सपेक्टेड कैश फ्लो 1 lakh आ रहा है, बेनिफिट्स आ रहा है, दैट वेरिएबल कॉस्ट विल रिड्यूस, फिक्स कॉस्ट विल रिड्यूस, एवरीथिंग विल बी इग्नोर्ड बिकॉज द एंटिटी इज नॉट कमिटेड स्टिल. एंड थर्ड, तो थर्ड पॉइंट हो गया आपका जो भी कैश इनफ्लोस, जो भी आपको कैश इनफ्लोस या आउटफ्लोस आना है विच आर एक्सपेक्टेड टू राइज which are expected to rise from expected future improvement. Is ignored as the entity is not committed. ख्याली पुलाव वापस वही कि जब तक आप commit हो उसके बाद आप उसका fact उसका effect consider कर सकते हो. तब तक entity is not committed so we will ignore. And they have उन्होंने कुछ past cash flow बारे में भी बात की है. If you see point number second, during the year ended 31st March, each sold 10,000 steering wheel at a selling price of 190. This is talking about 12-13 का data. Value news मतलब क्या? आज आप impairment testing कर रहे हो तो आगे के सालों में क्या होने वाला है? जो साल हो चुका है, that is not a part of that won't form a part of value news. So the sales जो है वो historic है, should not be considered. Similarly आपको ओरिजिनल कॉस्ट दिया है, एसेट का डेप्रिसिएशन दिया है, ये सब अपने किधर काम आने वाला है? ओरिजिनल कॉस्ट माइनस डेप्रिसिएशन दैट इज टू कैलकुलेट कैरिंग वैल्यू. ये सब अपने कैरिंग वैल्यू इंपेयरमेंट लॉस भी नहीं बताना. वी ओनली हैव टू कैलकुलेट वैल्यू न्यूज. तो अगेन जो भी पास्ट ईयर का डेटा दिया है, एसेट का डेटा दिया है, डेप्रिसिएशन का डेटा दिया है, वी विल इग्नोर बिकॉज वी आर ओनली कंसर्न विद द वैल्यू न्यूज. तो पास्ट कैश फ्लोस और एसेट इन्फो. Asset info मतलब कौन सा information हो गया? That is your cost and depreciation. ये सब के सब अपन क्या करेंगे? We will ignore it. Are we clear?
So now let's calculate the value in use. Calculation of value in use. So now since there are many years, we'll make it in the form of tabular. Table ke form mein apan banayenge. That is particulars. Phir we have 5 years to come. Entity ka pura 5 year ka program diya hai. So year 13, 14. You have 14, 15. 15, 16. 16, 17 and 17, 18. Okay. So first thing is always quantity. Quantity kitna diya hai 13, 14 mein kya bola hai? They have clearly mentioned during the year ended, point number 3, during the year ended 31st March 2014, East expects to sell 10,000 steering wheels and this 10,000 steering wheel number will increase by 5% till 31st March 18. So year 1 mein quantity aapka 10,000 hai, every year 10,000 will increase by 5%, that is 10,500 plus 5% again, 11,025 plus 5% again, and so on. Correct? Now this is the quantity which you have produced into the price. Ye quantity aap bechne wale ho basically. Ye quantity aapne produce karke bechne wale ho kitna 10,000. At what price are we going to sell? Now in the data you will have to be looking for. The company expects to sell each steering wheel for rupees 200 during the year 13-14. During the year 13-14. And this price will rise with a forecast of inflation of 3%. 3% se aapka cost badh jayega. So 200 plus 3% will be 206. Again plus 3% will be 212. We'll take it in round figure only. And 225. So finally, what is your sales? Aapka sales kitna aya? Cash flow to apan nikalenge. Par ek bar sales to dekh lo kitna aya aapka. This is 10,000 into 20. That is 20 lakhs. 10,500 into 206, this will come to 21,63,000. Then you have 23,37,300. Then 11,576. This will come to 25,23,568. And last one is 1 to 1, 1 to 2 to 5, 27,34,875. Correct? This is your sales. Abhi sales mein se apan cost kam karenge to hi apne ko malum padega how much is the proper. So cash inflow bhi consider karo, cash outflow bhi consider karo, you will get what is the exact net present value. So what is the cost per unit? What are they given? Each estimate that each steering wheel will cost 160 to manufacture, which includes 110 ka variable cost, 30 of fixed cost and 20 overhead cost. So that comes to 160. And what are they clearly said? The cost will rise, is expected to rise by 1% during 14-15 and then by 2%. So first, it will rise by 1%, that is 160, 1.6 or 162. And then it will rise by 2%, that is 165, again 2%, 168 and 171. Clear? So once you know the cost. So what is the total cost now? Total cost kitna ho jayega aapka? Total cost is 10,000 quantity into 160. The total cost comes to 16 lakhs. 10,500 into 162, that will come to 17,01,000. 1125 into 165 is 18,19,125 and 11576 into 168, that comes to 19,44,768 and 12155 into 171, this comes to 20,78,505. So what is the final cash inflow? Uske pehle, if you see, there are two more adjustments. You have incurred some maintenance cash outflow. Apne kuch maintenance ka kharcha kiya hai in the year 15-16 of how much you have incurred? 50,000. So even that will be reduced. And if you remember value in use ka the second point, the salvage value should also be considered. So we will add the salvage value also. Maintenance will be reduced. Maintenance will be reduced. And
सैलवेज वैल्यू विल बी एडेड. और मुझे सैलवेज वैल्यू व्हाट आर दे गिवन, इफ इज डेप्रिसिएशन इन द मशीन यूजिंग एसएलएम ओवर 10 ईयर पीरियड द करंट एस्टिमेट ऑफ द डिस्पोजल फ्रॉम सेलिंग द मशीन इज 80,000 नेट ऑफ डिस्पोजल कॉस्ट इज एक्सपेक्ट टू डिपॉजिट एट द एंड ऑफ मार्च 18. सो मार्च 18 में ही विल गेट 80,000 का बेनिफिट मोर. सो नाउ व्हाट इज द कैश इनफ्लो, नेट कैश इनफ्लो कितना हुआ? What is the net cash inflow? That is 20 lakhs minus 16 lakhs. Year 1, that is year 13-14, your cash inflow is 4 lakhs. Year 2, cash inflow is 4,62,000. Year inflow is 4,68,175. That year 4 is 5,78,800. And year 5, may be careful that you are adding also. So don't make a mistake over here. That is 27,34,875 minus total cost plus salvage. This comes to 7,36,370. So this are your cash inflows of all the years. Uske baad what we'll do is we'll bring it at the present value. How will we bring it at present value? We will discount it by 8%. 8% ke hisab se year 1 divided by 1.108, that will be 0.9259 on your CALCI 1 divided by 1.08. So, aapko year 1 ka aega, fir wapas equal to karo, to aapko aajega year 2 ka, that is 0.8573, again equal to, that will be 0.7938, again equal to, that will be 0.7350, and again equal to, that will be 0.6805. So, finally, jo aapko aega, finally, whatever value you get, that will be your present value of cash inflows. That is 4 lakh into 0.9259. That will be 3,60,396,073,371,637. You will get 4,25,418 and 5,01,100. So what is your value news? आपका value news सबको add करेंगे तो अपने को आएगा value in use. That is how much? 20,64,588. Are we clear? And this is what we are supposed to find. What is the value in use? So here if you see one thing, अपने जो भी total cost calculation किया है, we have done as per ICAI solution. But now, just to deviate something, ये जो cost है, अभी 160 का जो भी cost था, इसमें fixed भी है, और इसमें variable cost भी छुपा है. One thing we know, variable increases with the number of units, and fixed कभी भी बढ़ता नहीं है. Here, what are we doing is, कि अपन cost को हर every year अपन percentage से increase कर रहे, which is wrong. Fixed cost never increases, only inflation से increase होगा. But here with the number of units, जैसे आपका 10,000 से 10,500 हुआ, आपने अपना fixed cost भी बढ़ा जाए, which is wrong. Ideally, if they would have asked you, कि fixed का treatment अलग करो, variable का treatment अलग करो, what we would have done, say for year 13-14, I'm talking about say year 13-14, fixed cost कितना होता अपना? Fixed cost कितना था? 160 का था बराबर? So not wrong. Fixed cost was 160. Sorry, total cost jo tha was 160. Out of which 30 was fixed cost and baki variable tha. Variable kitna tha? 130. So what would your fixed cost in the year 1? Year 1 magar main bolta apne 10,000 units banaya tha. So into 10,000 units into 10,000 units. Correct? Since it's year 1, fixed cost kitna hota aapka? This would be 3 lakh. And this would be 13 lakhs, correct? So the total cost would be first year is 16 lakhs, which is correct. Jo apne wohi liya hai, 16 lakhs hi liya hai. Now, see year 1, we have taken 16 lakhs. Hota kya? In year 2, that is 14-15, ye jo aapka fixed cost hai, ye jo bhi aapka
year 14-15, whatever is your fixed cost, this will only increase with the amount of inflation. Number of units आपका बढ़ेगा, fixed cost नहीं बढ़ता, fixed variable cost बढ़ता है with an increase in number of units. Your fixed cost will only increase by the inflation percentage. Inflation percentage कितना था? 1% of year 14-15 was 3 lakh plus 1%, that is 3,03,000. वेरिएबल कॉस्ट था वो तो आपका ऐसे भी बढ़ने वाला था विद इन्फ्लेशन, कितना भी होता तो वेरिएबल कॉस्ट कितना होता आपका? वेरिएबल कॉस्ट वुड हैव बीन 13 लाख जो आपका लास्ट ईयर का था. वेरिएबल कॉस्ट विल हैव टू टेक इट इन द कॉस्ट पर यूनिट. वेरिएबल कॉस्ट विल बी जो 130 था, दैट वुड इंक्रीज बाय 1% इनटू द क्वांटिटी, दैट इज ये कितना होता 13,75,500. तो व्हाट वुड बी अ टोटल कॉस्ट फॉर फाइनेंशियल ईयर 14-15? 3,03,000 प्लस 13,75,000 टोटल हो जाता 16,78,500. सो आइडियली दिस शुड हैव बीन द केस. वी हैव टेकन 17 लाख का कॉस्ट, 17,01,000, बट आइडियली इट शुड हैव बीन दिस बिकॉज आपका फिक्स कॉस्ट डज नॉट इंक्रीज विद द नंबर ऑफ यूनिट्स, ओनली वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीजेस विद द नंबर ऑफ यूनिट्स. फिक्स कॉस्ट बढ़ेगा अगर इन्फ्लेशन बढ़े तो फिक्स कॉस्ट बढ़ेगा, बट नॉट विद द सेम इफेक्ट जितना नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ रहा है. सिंस आईसीआई फॉलोज दिस सॉल्यूशन वेयर दे टेक द एंटायर कॉस्ट को एक ही लेते हैं एंड दे डू द कैलकुलेशन, बट हैड इट बीन अ डिफरेंट वे, अगर एग्जाम में पूछेंगे कि फिक्स एंड वेरिएबल टू बी ट्रीटेड सेपरेटली, देन दिस इज द वे यू हैव टू डू. द सॉल्यूशन फॉर दिस क्वेश्चन नंबर इलस्ट्रेशन नंबर 2 इज ऑन पेज नंबर 5.1. Now let's go on illustration number 3. Illustration number 3 again is a very easy illustration. This is about the forex cash flows which we discussed. Ki foreign currency mein cash flows ho, to we always go with the second alternative. Apan kya karte usko? Foreign currency mein rehne dete. We do it discounted also by the foreign currency rate and we multiply it by spot rate. Let's read illustration number 3. On 31st March 2011. XYZ Limited makes the following estimate of cash flow for one of its asset which is located in USA. 11-12, 12-13, 13-14. 3 years ka aapko cash flow diya hai. $80, that is year 1, year 2, year 3. You have been given cash flows. Kitna diya hai? $80, $100 and $20. Following information has been provided. Applicable discount rate. India ka discounting rate is 15%. US ka discounting rate is 10%. Exchange rate as follow. As on 31st March 2011, exchange rate is 45 rupees per US dollar. And aapko alag alag 3 years ka forward rate diya. Expected exchange rate. That is on 31st March 12, 31st March 13, 31st March 2014. Calculate the value in use on 31st March 2000. 31st March 2011. So we had two alternatives. Ya to aap sab dollars ko expected exchange, that is forward rate pe convert karo, Indian discounting rate lo and find the value in use. Or second we had, let the cash flows be in dollars, let follow the US ka exchange discounting rate and then jo bhi cash flow aega usko apan aaj ke value pe spot rate se multiply karenge. Institute always goes with the second assumption because there are less, at least jitna speculation kam utna acha hai. So here directly will take year 1, cash flows directly will take the US ka discounting rate, that is discounting rate kitna lenge at 10%, which is of dollars. So this is 0.9090, 0.8246 and 0.7513. So what is the present value of cash inflow? $72.72, $82.46 and $15.026. This totals up to $170.386. What do? We multiply it at the spot rate. Spot rate is given 45 rupees per dollar. So your value in use as on 31st March 2011 comes to 7667.37. Are we clear? So this is your illustration number 3, जहाँ पे आपने value and use calculate किया है. Now let's go to illustration number 4.
The solution to illustration number 3 is in solution book page number 5.2. Illustration number 4. Saturn India Limited. Illustration number 4, page number 5.4. Saturn India Limited is reviewing one of its business segment for impairment. The carrying value of the net asset is 40 million. Carrying value is 40 million. Management has produced two computation for value in use of the business segment. दो value in use निकाला है. The first value in use. So recoverable value अपन क्या करते हैं? We do net selling price और value in use. Value in use इन्होंने दो तरीके से निकाला है. That is, first one is 36 million, which excludes the benefit to be derived from a future reorganization. But the second value of 44 million includes the benefit which is to be derived from future reorganization. There is no active market for the sale of business segment, so net selling price zero hai, whether the business segment needs to be impaired. Now, same thing again, value news, we have always seen that the impact of future reorganization, future re-improvement has to be used in value news only if the management is committed. In this case, they are clearly mentioned your second value of 44 million ka. It includes the benefit to be derived from future reorganization. Jahan pe there is no management commitment, kuch bola hi nahi hai. So we won't take this value, but we will take 36 million as the value in use. Recoverable value is 36. Now in this case, since the carrying value is greater than the recoverable value, hence there is an impairment loss. Hence there is an impairment loss of 40 minus 36 million, that is 4 million, since carrying value is greater than the recoverable value. It is a very basic illustration. And 4 million ka entry karega, impairment loss account debit to asset of. So, aap kya karonge, carrying value ko jo 40 pe tha, usko laake, you will get down it to 36. To make it to recoverable value. Chalo. Now, next we will go to illustration number 5. Illustration number 5. Solution to illustration number 4 is on page number 5.2 of your solution book. Illustration number 5. Mars Limited gives the following estimate of cash flow relating to property, plant and equipment on 31st March 2004. The discount rate is 15%. Here, first let's read the question. Aapko 5 years ka cash flow diya hai. You have been given residual value as on 31st March. PPE was purchased on 1st April 2011 for useful life was 8 years. PPE was purchased for 20 lakhs. Residual value estimated at the end of 8 years is 500 lakhs. Fair value less cost to disposal is rupees 10,000 lakhs. So, what do we do is, we calculate the, for impairment testing for impairment, we do is we compare the carrying value with recoverable value, and recoverable value is nothing but your net selling price or value in use. Correct? So, first, let's see. Let's calculate the carrying value. Carrying value ke bare mein kya kya diya hai? They have mentioned that they have bought the asset at 20,000 lakhs. Let the figure be in lakhs only. So, they bought the asset on 1st April 2011. Aap impairment check karo 31st March 2014. That is after 3 years. So, we will provide depreciation. We will provide depreciation for how many years? 3 years. That is 20 divided by 20 lakhs minus residual value kitna hai 500 divided by 8 into 3 years will provide depreciation, that will come to 7313. So what is your carrying value? Carrying value aapka kitna aaya? Carrying value comes to 12,687. Are we clear? Ye apna carrying value aa gaya. Now, what is the recoverable amount? Value in use apne ko nikalne ka hai. Fair value kitna hai? If you want to sell the asset today,
फेयर वैल्यू लेस कॉस्ट टू डिस्पोजल इज 10,000 lakhs, वैल्यू इन यूज वी हैव टू कैलकुलेट. सो हाउ डू वी कैलकुलेट वैल्यू इन यूज? दैट इज वॉट एवर कैश फ्लोज वी हैव 2014-15, 15-16, 16-17, 17-18 and 18-19 you have a residual value, वो भी अपने को ध्यान रखना है. What are the cash flows? 2,000, 3,000, 3,000, 4,000 and 2,500. Correct? Last में 2,000 plus we'll always also consider the salvage value. Discounting rate have been given to us, that is 15%. So discounting rate at 15% we'll have to 1 divided by 1.15, that is 0.869. Then you keep on multiplying. आप equal to use करते करते you can calculate 0.869 plus equal to again 0.756 again equal to 0.658 again equal to 0.572 again equal to 0.497. Correct? Once आपने discounting values निकाल दिया, calculate the amount. That is the present value. So 2,000 to 0.86 becomes 1,738. Then 2,268. This is 1,000 into 0.658 comes to 1,974. This comes to 2,288 and 1,242. So what is the value in use? Present value कितना आ गया आपका 9,510. So now let's check the impairment since we have all the values. So ye aapka aaya 9,510. Recoverable values whichever is higher. In this case what is higher? Higher is 10,000. And what is the carrying value? Carrying value is 12,687. So since your carrying value is greater than recoverable value, there is impairment loss. So carrying amount that is 12,687 less recoverable value is 10,000. So your impairment loss is nothing but 2,687 and your revised carrying amount. Once again, this is your impairment loss. And your revised carrying value is nothing but 10,000. Are we clear? And if they have asked you, what is the revised depreciation, what you would do? 10,000 minus 500. 3 years have passed, abhi 5 years aur baki hai. So this comes to revised depreciation of 1,900 per annum. Are we clear? So this is your illustration number 5. Now we will go to the next part, that is reversal of impairment. This is an important part. Reversal of impairment. Now what do you mean by reversal of impairment? बोलो, what do you mean by reversal of impairment? Like there is a possibility that आपने asset को impair कर दिया, then asset actually got, then there is a reverse impairment later. Like you have downward revaluation, फिर upward हो जाता है, वापस downward हो जाता है, upward होता है. वैसे impairment में भी हो सकता है. Like the government banned alcohol, ठीक है? पहले समझो गुजरात में banned किया, so 2-3 years banned था, so asset का value impair हो गया. Then government change. Again government like no, let's bring alcohol back. Again they brought the alcohol back. So वापस जो भी machine पड़े थे उनका क्या हो जाएगा? Their earning capacity will increase. So जब भी आपको ऐसा लगता है, whenever you feel there is an increase in the earning potential of the asset, you check जो आपने impairment loss किया है उसको अपन reverse कर सकते हैं कि नहीं. So let's read the theory. Come on page number 5.4. There is a possibility that you impair the asset and reverse the impairment, like we do it for upward revaluation and downward revaluation. In a similar way, there can be impairment and subsequently reversal bhi ho sakta hai. Pehle aapne impair kiya hoga, but then you saw
कि नो द असेट स्टिल हैज अर्निंग कैपेसिटी और द अर्निंग पोटेंशियल हैज इंक्रीज फॉर द असेट इन सच केस वी विल रिवर्स द इंपेयरमेंट लॉस इन केस देयर इज सब्सिक्वेंट इंक्रीज इन द रिकवरेबल वैल्यू ड्यू टू इंप्रूवमेंट इन द सर्विस पोटेंशियल ऑफ द असेट देन अ रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट इज परमिटेड दिस रिवर्सल इज पॉसिबल फॉर ऑल द असेट एक्सेप्ट गुडविल नाउ यू कैन रिवर्स ऑल द असेट अगर आपने जो भी जिस पे भी इंपेयरमेंट किया है यू कैन रिवर्स ऑल द असेट बट एक्सेप्ट गुडविल गुडविल वंस यू हैव इंपेयर्ड आप उसको वापस रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते हो वापस आप रिवर्स नहीं कर सकते हो बिकॉज अकाउंटिंग डज नॉट अलाउ यू टू रिकॉग्नाइज सेल्फ जनरेटेड गुडविल द मोमेंट यू रिवर्स द इंपेयरमेंट ऑफ गुडविल बेसिकली आप वापस खुद का ही गुडविल जनरेट करो दैट इज सेल्फ जनरेटेड गुडविल दैट इज नॉट अलाउड सो रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट इज पॉसिबल फॉर ऑल द असेट बट एक्सेप्ट गुडविल So standard says reversal of impairment can be up to the carrying amount had there been no impairment. Let's take an example so it will be more clear. So suppose let's talk about the Gujarat city only, state of Gujarat. Sorry. See you have an asset jiska original cost tha 100. Okay, you have an asset whose original cost is 100. Life of the asset is 10 years. Now, say 4 years have passed, okay? 4 years have passed, so original was say you took it on 1-4-2010, aapne 100 ka asset liya tha. 4 years, of course, the asset must have depreciated, that is by 40 rupees. So, as on 31st March 2014, the return down value of the asset is 60. Now, the Gujarat government came up with, ki, no, alcohol is to be, so what happened exactly? फर्स्ट से अल्कोहल बैन हुआ कोई दूसरे स्टेट में से इट गॉट बैन इन महाराष्ट्र लेटर इट गॉट बैन इन दिल्ली तो धीरे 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 देवर इंडिकेटर्स ऑफ इंपेयरमेंट अभी तक गुजरात में बैन नहीं हुआ था बट नेबरिंग से राजस्थान में बैन हो गया सो गुजरात गवर्नमेंट वाज लाइक सो पीपल ऑफ गुजरात लाइक नहीं अपना इधर भी बैन होने वाला है स्टिल हैज नॉट बैन पर देवर इंडिकेटर्स ऑफ इंपेयरमेंट सो व्हाट हैपेंड योर रिकवरेबल वैल्यू व्हेन यू सॉ As on 31st March 2014, khali 36 aa raha tha because there were indicators of impairment. Alcohol manufacturers in Gujarat were like, it's already banned in Rajasthan, Maharashtra mein bhi banned hone pe hai, apna bhi almost hone ke chances hai. So there were indicators of impairment, so they carried out impairment testing and what have they done is, recoverable value unka aaya 36. So now since your asset carrying value is more than the recoverable value, You'll have to record impairment. So, आपने क्या किया Asset को impair किया Your revised written down value. Your revised written down value is now only 36. Now, still the asset has remaining life of. Still the asset has remaining life of 6 years. Correct? Now, again 2 years have passed. ठीक है? Again you pass depreciation. That is 36 divided by 6 years that is and 2 years pass ho gaye to 12 so your revised your written down value as on 31st March 2016 is 24 rupees now what happened government got changed the new government is very fancy like no how can we ban alcohol that is like that is something which is not to be banned people enjoy it and people who want to do it they will do it jo nahi karne wala nahi karne so there is no reason to impairment and plus government also gets too much of revenue so they lifted the ban in rajasthan mein bhi nikal diya say maharashtra mein bhi nikal diya so now gujarat wale jo alcohol manufacturer the they were khush ho gaye wo the no now the asset is not impaired asset ka potential badh jayega asset ka earning capacity badh jayega so now the recoverable value Say as on 31st March 16 is 40 rupees. Okay? Now the question is, can you reverse the impairment? Yes, you can reverse the impairment. Aapne initially kitna impairment entry kiya tha? Initially, how much impairment entry you had passed? Aapne asset ko 24 se impairment kiya tha. असेट को जब असेट 60 था रिकवरेबल वैल्यू 36 था यू हैड इंपेयर्ड द असेट बाय 24 नाउ आई विल आस्क यू क्वेश्चन कैन यू रिवर्स द एंटायर इंपेयरमेंट ऑफ 24
टुडे योर रिटर्न ऑन वैल्यू इज 24, क्या आप पूरा का पूरा इंपेयरमेंट 24 का रिवर्स कर सकते हैं? अगर आप वो करने जाओगे तो 24 प्लस 24 दिस विल बिकम 48, बट द प्रॉब्लम इज रिकवरेबल वैल्यू तो 40 ही है, जो असेट से रिकवर होने वाला है 40, हाउ कैन यू शो दैट असेट एट 24? सो द मैक्स अमाउंट दैट यू कैन रिवर्स द इंपेयरमेंट इज ओनली अप टू द एक्सटेंट ऑफ 16 रुपीज। आप इसको 40 तक बता सकते हो, दैट इज आप 16 रुपीज तक रिवर्स कर सकते हो। इन केस द रिवर्सल वैल्यू इज से नॉट 40 बट 50, इन सच केस देन यू कैन स्टिल रिवर्स द इंपेयरमेंट बाय रुपीज 24। स्टैंडर्ड बोलता है वेट, इट्स नॉट जस्ट द रिकवरेबल वैल्यू बट एक और चीज देखना पड़ता है। सो व्हेनेवर यू वांट टू रिवर्स द इंपेयरमेंट, Wherever you want to reverse the impairment, you need to check two conditions. एक तो asset का जो भी recoverable value है उससे ज्यादा नहीं जा सकता। What is the motive? आपको 24 का जानना है कि 24 का पूरा loss, जो भी impairment loss था, can we reverse it or no? Standard says you have to check two conditions. पहले देखो asset recoverable value क्या है, asset का recoverable value कितना है। तो today your return on value is say 24 rupees. तो मैक्स टू मैक्स यू कैन ओनली गेट दी असेट, अगर असेट का रिकवरेबल वैल्यू समझो 40 ही है तो मैक्स टू मैक्स आप खाली 24 लेके आ सकती हो। एंड नेक्स्ट एक और कंडीशन है, चेक आउट और यू कैन से कैलकुलेट द कैरिंग वैल्यू, यू कैलकुलेट द कैरिंग वैल्यू ऑफ असेट इग्नोरिंग इंपेयरमेंट। मतलब समझो ये इंपेयरमेंट कभी होता ही नहीं, ये जो भी आपने 24 का इंपेयरमेंट किया, अगर ये होता ही नहीं तो व्हाट वुड हैव बीन द सिचुएशन? तो क्या होता, आपका रिटर्न ऑन वैल्यू 6 इयर्स के बाद कितना होता, 60। अगेन आप 10 रुपीज जो भी आप डेप्रिसिएशन करते हैं, मोर 2 इयर्स के लिए डेप्रिसिएशन करते, सो यू कैलकुलेट द कैरिंग वैल्यू ऑफ द असेट इग्नोरिंग इंपेयरमेंट एज ऑन टूडे। जिस दिन आपको रिवर्स इंपेयरमेंट का रिवर्सल करना है, आज का वैल्यू निकालो। अगर इंपेयरमेंट होता ही नहीं, अगर इंपेयरमेंट होता ही नहीं, अगर इंपेयरमेंट होता ही नहीं तो व्हाट वुड बी द असेट का वैल्यू? द असेट रिटर्न ऑन वैल्यू वुड बी ओनली 40 रुपीज। सो नाउ इफ यू से कि रिटर्न ऑन वैल्यू 24 है, आपको 24 का 24 अगर ऐड करना था, लेट्स टेक एग्जांपल, समझो रिकवरेबल वैल्यू कितना होता, रिकवरेबल वैल्यू समझो 50 होता, ठीक है। यू सिंग कैन आई एड एंटायर 24? ये कंडीशन बोलता है यस, आप 24 ऐड करो तो कितना होने वाला है, 48 ही होने वाला है, सो दैट्स नॉट एन इश्यू। बट दिस कंडीशन सेज हाउ कैन यू ऐड 24? अगर इंपेयरमेंट होता है नहीं तो असेट मैक्स टू मैक्स 40 पे दिखता। द मोमेंट आपने 24 ऐड कर दिया, ये 24 में 24 ऐड कर दिया, यू विल एंड अप शोइंग द असेट वैल्यू एट 48। इनडायरेक्टली आप तो अपवर्ड रिवैल्यूएशन कर रहे हो, आप अपवर्ड रिवैल्यूएशन कर रहे हो। अगर इंपेयरमेंट को इग्नोर करते, सब बरोबर अच्छे से चलता तो असेट का वैल्यू 40 होता। अभी बिकॉज देर आर इंप्रूवमेंट इन द सर्विस पोटेंशियल, यू वॉन्ट टू रिवर्स द इंपेयरमेंट लॉस, वी अग्री। बट प्रॉब्लम क्या होता है, द मोमेंट यू एड दिस कंडीशन विल अलाउ यू स्टिल एक बार 24 ऐड करने को बोल देगा, बट ये कंडीशन आपको रोकेगा। क्या बोलेगा कि हाउ कैन यू ऐड 24? द मोमेंट आप 24 ऐड करोगे, यू विल एंड अप शोइंग एट 48। असेट का वैल्यू मैक्स टू मैक्स इंपेयरमेंट नहीं तो 40 हो सकता है। मोमेंट आप 8 रुपए एक्स्ट्रा बता रहे हो, आप अपवर्ड रिवैल्यूएशन कर दो। हियर वी आर ओनली कंसर्न अबाउट रिवर्सिंग द इंपेयरमेंट लॉस, व्हाई आर वी गोइंग इन टू अपवर्ड रिवैल्यूएशन? सो व्हाट डज द स्टैंडर्ड से? दैट इज द लोअर ऑफ द बोथ। मतलब अगर अगर समझो रिटर्न ऑन वैल्यू, सपोज अगर आपका असेट का रिकवरेबल वैल्यू खाली 30 होता, अगर आपका असेट का रिकवरेबल वैल्यू 30 होता तो दो यू वांटेड टू गेट इट टू 40, आप बोलते हैं कि हाँ 40 अगर इंपेयरमेंट नहीं होता तो 40 तो मेरा असेट का वैल्यू होता ही, बट स्टिल आप 40 तक लेके नहीं आ सकते थे। क्यों? बिकॉज आप 40 पे दिखाओगे कैसे? असेट का रिकवरेबल वैल्यू खाली 30 है, यू कैन नॉट शो इट एट 40। सो इन बोथ द केसेस क्या होगा, यू चेक बोथ द वैल्यूज, दैट इज असेट का रिकवरेबल वैल्यू देखो एंड कंपेयर इट विद द कैरिंग वैल्यू ऑफ द असेट इग्नोरिंग इंपेयरमेंट। जो दोनों में से विच एवर इज लोअर, दैट इज द ओनली अमाउंट यू कैन एड बैक टू द असेट।
तो अगर आपका असेट का रिटर्न ऑन वैल्यू 24 है तो हाउ मच अमाउंट यू कैन रिवर्स, दैट इज रिवर्स ऑफ इंपेयरमेंट, आप कितना कर सकते हो। इन आर केस आपको अगर रिवर्स करना है, अगर रिकवरेबल वैल्यू 30 है और रिटर्न ऑन वैल्यू 40 है तो मैक्स टू मैक्स आप असेट को खाली 30 पे ही बता सकते हो, दैट इज यू कैन ओनली रिवर्स अप टू ₹6। बट इन केस द रिकवरेबल वैल्यू सिर्फ 50 ओनली, इन केस द रिकवरेबल वैल्यू इज 50, सो हियर यू कैन शो इधर एट 50, हियर यू कैन शो इधर एट 50 और 40, विच एवर इज लोअर, मतलब मैक्स टू मैक्स आप कितना बता सकते हो, मैक्स टू मैक्स असेट का वैल्यू आप खाली 40 बता सकते हो, दैट इज यू कैन रिवर्स द इंपेयरमेंट लॉस बाय अप टू ₹16 ओनली। सो नाउ लेट्स सी द व्हाट आर द स्टेप्स यू हैव टू फॉलो। द स्टैंडर्ड क्या बोलता है, स्टैंडर्ड सेज रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट कैन बी ओनली अप टू द कैरिंग वैल्यू, हैड देयर बीन नो इंपेयरमेंट, बट यू हैव टू चेक इट विद द रिकवरेबल वैल्यू ऑल्सो। तो स्टेप्स क्या है, स्टेप्स फॉर रिवर्सल, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट विच विल बी कमिंग इन मोस्टली मेनी क्वेश्चन, तो बरोबर अपने को करना पड़ेगा। फर्स्ट सबसे पहला स्टेप क्या है, सबसे पहला स्टेप यू द फर्स्ट स्टेप इज बैलेंस ऑफ असेट ऑन डेट ऑफ रिवर्सल, कि जिस डेट को आपको असेट को रिवर्स करना है, असेट का इंपेयरमेंट लॉस को रिवर्स करना है, कैलकुलेट कितना उसका लेजर बैलेंस है। लेजर बैलेंस जो आएगा दिस विल बी आफ्टर इंपेयरमेंट, आफ्टर डेप्रिसिएशन, जो भी पॉसिबल इफेक्ट है वो सब करने के बाद कैलकुलेट कि कितना आपका रिटर्न ऑन वैल्यू है असेट का, दैट इज द कैरिंग वैल्यू आफ्टर इंपेयरमेंट। स्टेप टू, you calculate the carrying value of asset ignore the impairment और calculate करो कि what should be the value of the asset, अगर impairment कभी होता ही नहीं, correct? After that you estimate the recoverable value, you estimate the recoverable value on the date of reversal, ki asset kitna aapko recover karke de sakta hai, that is on the date of reversal you calculate. Fourth, the maximum ledger balance you can show after reversal. इन आर केस कैसा था, व्हेन वी कैलकुलेटेड लेजर बैलेंस अपना कितना आया था, 24 आया था एग्जांपल में, कैरिंग वैल्यू से इट वाज से 40, एस्टिमेटेड रिकवरेबल वैल्यू भी आपका 40 था, चलो लेट्स टेक इट एज 50। सो व्हाट इज द मैक्सिमम लेजर बैलेंस व्हिच यू कैन हैव आफ्टर रिवर्सल, दैट इज लोअर ऑफ द टू, दोनों में से जो लोअर है वो ही आपका मैक्स टू मैक्स रिटर्न ऑन वैल्यू हो सकता है। इन आर केस इट इज ओनली ₹40। सो योर लास्ट स्टेप, दैट इज स्टेप 5, विल बी रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट। स्टेप 5 इज नथिंग बट रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट, व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू यू कैन रिवर्स इज स्टेप 4 माइनस स्टेप 1। मैक्सिमम आप कितना रिवर्स कर सकते हो, मतलब ये 24 को आप 40 के लेवल तक लेके आ सकते हो, उससे ज्यादा नहीं। सो 40 माइनस 24, दैट इज मैक्सिमम दैट यू कैन रिवर्स इज ओनली 16। इन केस अगर ये रिकवरेबल वैल्यू आपका 30 हो, समझो रिकवरेबल वैल्यू आपका 30 होता, सो इन दिस सिचुएशन द मैक्सिमम लेजर बैलेंस आपका जो आफ्टर रिवर्सल पॉसिबल होता, दैट वुड बी ओनली ₹30, एंड इन दैट केस द रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट दैट वुड बी ओनली 30 माइनस 24, दैट इज 6। आर वी क्लियर? दिस इज रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट।
So here one condition you have to see that we can reverse impairment only and only if there is increase in the service potential. आपको लगता है कि असेट से और कैश फ्लो जनरेट होगा तो ही आप रिवर्सल को इंपेयरमेंट को रिवर्स कर सकते हो, अदरवाइज यू कैन नॉट. देर हैज टू बी वन इंडिकेटर कि अभी असेट का वैल्यू आपका बढ़ने वाला है, मतलब असेट से कैश फ्लो बढ़ सकता है, देन ओनली यू कैन रिवर्स द इंपेयरमेंट. दैट यू कैन वी कैन रिवर्स इंपेयरमेंट ओनली इफ द सर्विस पोटेंशियल ऑफ एन असेट इंक्रीजेस ड्यू टू इंप्रूवमेंट इन द अर्निंग कैपेसिटी ऑफ द असेट. दैट इज इंक्रीज इन द अमाउंट ऑफ एब्सोल्यूट कैश फ्लो. मतलब मैं बोलने की क्या ट्राई करूं, दैट एब्सोल्यूट कैश फ्लो बढ़ना चाहिए. अगर कैश फ्लो नहीं बढ़ रहा है तो मतलब नहीं है, मतलब देर इज नो रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट. सो आई गिव एन एग्जाम्पल कि इफ द कैश फ्लोज आर ओनली इंक्रीजिंग बिकॉज ऑफ पैसेज ऑफ टाइम, मतलब समझो आपको एग्जाम्पल देता हूं कि इफ आई हैव टू पे से 50 रुपीज आफ्टर 10 ईयर्स, ईयर जीरो पे इसका वैल्यू अगर मैं डिस्काउंट करके लाऊंगा तो आएगा कितना, 19.25. नाउ ईयर जीरो, ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री, ईयर नाइन तक मेरा वैल्यू तो कैश फ्लो का 50 रहने वाला है, बट ये वैल्यू 19.25 जैसे जैसे आई विल कम क्लोज ये वैल्यू बढ़ने वाला है. सो ईयर इफ माई रिकवरेबल वैल्यू इज इंक्रीजिंग ओनली बिकॉज ऑफ पैसेज ऑफ टाइम तो इसको मैं रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट नहीं बोल सकता. हाँ अगर मेरा कैश फ्लो 50 का कुछ 60 हो जाए या 40 हो जाए तो अलग बात है, बट इफ माई कैश फ्लो इज रिमेनिंग सेम, ओनली ये इंक्रीज नेचुरली होने वाला था कि जो 50 वॉज पेबल इन ईयर जीरो आफ्टर 10 ईयर्स वही 50 पेबल इन ईयर वन विल बी आफ्टर 9 ईयर्स, तो नेक्स्ट ईयर ये और 10% से बढ़ के 21.2 हो जाएगा. वैसे करते करते 50 तो बढ़ने वाला है. तो अगर ऐसा आपका कैश फ्लो बढ़ रहा है बिकॉज ऑफ पैसेज ऑफ टाइम तो उसको अपन रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट में नहीं गिनेंगे. आई विल गिव यू वन मोर एग्जाम्पल. से आपका कैरिंग वैल्यू 600 है, से योर कैरिंग वैल्यू इज 600. सो अभी अपन वैल्यू इन यूज निकाल रहे, ठीक है. सो ईयर वन, ईयर टू एंड ईयर थ्री, वी हैव 3 ईयर्स. कैश फ्लोज क्या है, 100, 200 एंड 300. सो आपने इसको डिस्काउंट किया 10% से, यू गॉट 0.909, 0.826 एंड 0.751. सो से योर प्रेजेंट वैल्यू, योर वैल्यू इन यूज आपका आया 481.4, ठीक है. नाउ से आई एम टेलिंग यू कि इसका रिकवरेबल वैल्यू में नेट सेलिंग प्राइस जीरो है, कुछ आपको मिलने नहीं वाला है, बट वैल्यू इन यूज, वैल्यू इन यूज आपको कितना आया था, 481.4, ठीक है. व्हाट इज योर कैरिंग अमाउंट, व्हाट इज योर कैरिंग अमाउंट, 600. कैरिंग अमाउंट 600 है, रिकवरेबल वैल्यू आपका 481.4 है, मतलब देयर इज एन इंपेयरमेंट. करेक्ट, इंपेयरमेंट कितने से है, इंपेयरमेंट इज नथिंग बट योर कैरिंग वैल्यू माइनस 481.4, दैट इज योर कैरिंग वैल्यू इज, सॉरी द इंपेयरमेंट लॉस इज 118.6. सो आपका कैरिंग वैल्यू भी कितना हो जाएगा, 481.4, ठीक है. नाउ दिस असेट का लाइफ इज फॉर 3 ईयर्स, 3 साल तो आपको असेट को यूज करने वाले हो आप, बिकॉज आपने कैश फ्लो भी देखा है. सो अगर 1 ईयर के बाद डेप्रिसिएशन, कैरिंग वैल्यू कितना हो जाएगा, समझो डेप्रिसिएशन 160 है, तो कैरिंग वैल्यू आफ्टर 1 ईयर, लेट्स टॉक अबाउट आफ्टर 1 ईयर. तो आपका कैरिंग वैल्यू था 481.4 माइनस डेप्रिसिएशन आपने कितना किया 1 साल के लिए 160. सो व्हाट इज योर रिटर्न डाउन वैल्यू इज 321.4, ठीक है. नाउ अगर समझो आप ईयर वन में रिकवरेबल वैल्यू वापस निकाल रहे थे, नेट सेलिंग प्राइस तो जीरो ही है विच वी ऑलरेडी नो, वैल्यू इन यूज तो भी ईयर वन पास हो गया, तो ईयर टू बचा और ईयर थ्री बचा. सी नाउ कैश फ्लोस आर सेम, ठीक है. तो आप वापस डिस्काउंटिंग करोगे तो वंस यू डिस्काउंट, आई हैव ऑलरेडी डन, ये आता है आपका 429.6. नाउ यू विल से सर 321 का इट हैज इंक्रीज्ड टू 429, मतलब देयर इज सम रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट. सो नाउ दिस इज नॉट रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट. व्हाई, बिकॉज आपके जो कैश फ्लो थे पहले भी, आपके जो कैश फ्लो थे वो सेम ही थे, 100, 200, 300, इधर भी कैश फ्लो सेम ही हो रहे हैं.
रिकवरी वैल्यू आपका क्यों बढ़ रहा है इस केस में, इधर से रिकवरी वैल्यू क्यों बढ़ रहा है, बिकॉज पहले जो 600 था, सी नाउ यू गोइंग, जैसे मैंने 50 वाले एग्जाम्पल में था, द मोर यू मूव फॉरवर्ड आपका ये वैल्यू बढ़ता बढ़ता जाएगा, 19.25 का ईयर 9 में ऑलमोस्ट इट विल बी लाइक 48-49 तक आ जाएगा. सो ईयर इज नॉट इंक्रीज इन सर्विस पोटेंशियल, आपका कैश फ्लो तो उतना, देखो इंक्रीज इन सर्विस पोटेंशियल कब होगा, जब आपका कैश फ्लो का वैल्यू भी बढ़ेगा. अरे कैश फ्लो का वैल्यू नहीं बढ़ रहा, कैश फ्लो आर रिमेनिंग सेम जस्ट बिकॉज ऑफ पैसेज ऑफ टाइम, सिंस द टाइम इज कमिंग मोर नियर, इसलिए वो रिकवरेबल वैल्यू बढ़ रहा है. तो ये जो इंक्रीज इन रिकवरेबल वैल्यू, इसको अपन रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट नहीं बोल सकते. सो इन एग्जाम कॉमन थियरी पेज नंबर 5.5 थियरी बुक, so we can reverse impairment only if service potential of an asset increases due to improvement in the earning capacity of an asset, that is increase in the absolute amount of cash flow that asset generates, and increase in recoverable value only due to passage of time is not considered. Either aapka 321 se aap bolo recovery value se badh gaya hai, but this is only because of wo aise bhi badhna tha, aap kuch bhi nahi karte, asset ko use nahi karte, impairment nahi hota to bhi badhne hi wala tha, because time pass aa raha tha. So in exam, if cash flow remains constant, there is, agar cash flow same reh rahe, then there is no impairment. If nothing is given in the question, we will assume, agar question mein kuch bhi bola nahi, will assume ki wo this is improvement in service potential. Ab jo idhar diya hai ki nahi cash flow ke same hi ho rahe, to we will assume ki there is no reversal of impairment. Abhi clear? So agar ye case mein aapko wapas carrying value, abhi in this case, since there is no reversal of impairment, aapko, you don't have to find the carrying value ignoring impairment, because aapko reversal karne nahi hai. Wo step, aapko, ye step aapko kab karne padte? That is, calculate carrying value, ya ye sab. Agar reversal of impairment hota, par ye case mein hai hi nahi reversal of impairment, because cash flows are same. So agar reversal of impairment hi nahi hai, to aapko steps bhi follow nahi karne padenge. So just to summarize the entire reversal of impairment, jo aapka tha, कि एंटिटी, जस्ट रीड व्हाट गिवन इन द पेज नंबर 5.5 थियरी बुक में देखो क्या लिखा है. एन एंटिटी इज रिक्वायर्ड टू असेस एट द एंड ऑफ ईच रिपोर्टिंग पीरियड वेयर देयर इज एनी इंडिकेशन दैट एन इंपेयरमेंट लॉस इज रिकॉग्नाइज्ड इन द प्रायर पीरियड फॉर एन असेट अदर देन गुडविल मे नो लॉन्गर एग्जिस्ट. एवरी ईयर आप देखोगे कि ऐसा कुछ इंडिकेटर आपको दिख रहा है कि असेट का सर्विस पोटेंशियल इंप्रूव हो रहा है. इफ यस, इफ सच इंडिकेटर एग्जिस्ट, then only entity shall estimate the recoverable amount. अगर लग रहा है कि नहीं सर्विस पोटेंशियल बढ़ रहा है, असेट का कैपेसिटी बढ़ रहा है, जनरेशन रेवेन्यू देने वाला है, तो ही वी विल चेक द रिकवरेबल वैल्यू, अदरवाइज वी वोंट डू द सेम. आर वी क्लियर?